हेलो जी, राधे राधे। वेलकम टू माय चैनल। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो एक काढ़ा का रेसिपी है जो सर्दी जुकाम यहाँ तक कि बुखार के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। तो चलिए पहले हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने लिया है, हमें 3 आदमी के लिए बनाना है, तो हमने 3 कप पानी इसमें सबसे पहले डाला है और 3 कप से एक्स्ट्रा हम आधा कप पानी डालेंगे जो उसको हम खौलते टाइम बिल्कुल जला देंगे। और इसे आप बुखार में भी पी सकते हैं। तो सबसे पहले हमने पानी में काला नमक या आपके पास सेंधा नमक हो तो आप सेंधा नमक डाल दें। और हम इसमें खड़े मसाले यूज करेंगे जैसे कि अजवाइन, सौंफ, हरड़ और लौंग और तुलसी के पत्ते, बड़ी इलायची, छोटी इलायची एक एक, अदरक, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा हम आधा नींबू काट के देंगे और थोड़ा सा हम दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। चाहो तो आप इसे पीस के भी, ग्राइंड करके भी डाल सकते हो, पर इसमें बच्चे भी इसको पीने में नहीं करते हैं, पी लेते हैं बहुत आसानी से। और अभी का जो मौसम चल रहा है उसमें हमें काढ़ा बहुत ज़रूरी है। और आप इसका कलर चेंज करने के लिए चाहो तो आप थोड़ा सा चाय पत्ती भी ऐड कर दीजिएगा। और हम नींबू भी साथ में ही हम मिला देंगे और इसको हम 10 से 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे हम अच्छे से खौलाएंगे। और सच में ये पेट के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है और सर दर्द भी और बुखार भी, जो अभी वायरल फीवर चल रहा है इस टाइम में, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मुझे लगता है ये मेडिसिन से ज़्यादा काम करता है क्योंकि इसके सिर्फ बेनिफिट हैं, कुछ भी नुकसान नहीं है। तो देखिए हमारा काढ़ा बिल्कुल बनके तैयार है और कितना अच्छा कलर भी आया है। और अगर आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा हनी भी मिला के पी सकते हैं। चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। और इसे पीने के बाद हमें कम से कम आधा 1 घंटा तक बिल्कुल भी पानी नहीं पीना है और ये सच में बहुत फ़ायदा करेगा। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। चलिए काढ़ा पीते हैं। थैंक यू। राधे राधे।